Narayan is a very famous Indian writer writing in English, and he was born in 1906 and he died in 2001. The full name of R.K. Narayan is Rashipuram Krishna Swami Narayana Swami. And R.K. Narayan was born in Madras. Nowadays, it is called Chennai. And it is situated in the state Tamil Nadu. This question was raised in previous Master Cadre exam. So, aapka question aaya tha ki R.K. Narayan kaha born hua tha, kaha paida hua tha. So, he was born in Chennai. This question was raised in Master Cadre exam. Now, the next fact about R.K. Narayan is that, like Thomas Hardy is a very famous British novelist. So, like Thomas Hardy, R.K. Narayan is a regional novelist. Now, what is a regional novelist? Actually, the word regional, it has come from the word region. Ye jo regional shabd hai, ye region shabd se aaya hai. Aur region ka matlab hota hai area. Means, ek regional novelist wo hota hai, जो एक विशेष एरिया के बारे में लिखता है, one who writes about the traditions, customs, habits of a particular area, तो एक विशेष एरिया के रीति रिवाज, वहां के तौर तरीके, वहां के मैनर्स, वहां के लोगों की क्या क्या आदतें हैं, उसके बारे में जो लिखता है, उसे हम क्या कहते हैं, रीजनल नॉवलिस्ट. And R.K. Narayan is a regional novelist. Why? Because all the novels of R.K. Narayan are set in the fictional town of Malgudi. R.K. Narayan की जितनी भी नॉवेल्स हैं वो सारे के सारे एक फिक्शनल टाउन जिसका नाम है मालगुड़ी उसमें सेट है. सारे के सारे जो नॉवेल्स की जो सेटिंग प्लेस है वो मालगुड़ी है. एंड मालगुड़ी इज बेस्ड ऑन साउथ इंडिया. अभी जो मास्टर कैडर का एग्जाम आया था उसमें ये क्वेश्चन आया था कि जो मालगुड़ी है वो किस सिटी पर बेस्ड है. तो डेफिनेटली R.K. Narayan कहाँ पैदा हुआ था, चेन्नई में. So definitely Malgudi is based on the city Chennai. ये question अभी जो master cadre का exam हुआ उसमें ये पूछा गया था कि Malgudi जो town है वो किस city पर based है. तो Malgudi is based on Chennai. It is based on South India. Now next important fact about R.K. Narayan is that his mentor. R.K. Narayan का जो mentor था वो Graham Greene था. Graham Greene is a very famous modern novelist, British novelist. Or Graham Greene aapke syllabus mein bhi laga hua hai. And Graham Greene is important for 2 or 3 marks. So Graham Greene was R.K. Narayan's mentor. Why? Because Graham Greene helped R.K. Narayan. Graham Greene ne R.K. Narayan ki help ki thi kya? To publish R.K. Narayan's first novel, Swami and Friends. R.K. Narayan की पहली नॉवल का नाम है स्वामी एंड फ्रेंड्स. दैट वॉज पब्लिश्ड इन 1935 और ग्राहम ग्रीन ने उस नॉवल को इंग्लैंड में पब्लिश करवाने में बहुत हेल्प की थी. सो दैट्स वाई ग्राहम ग्रीन इज R.K. Narayan मेंटर. नाउ अनदर इंपॉर्टेंट फैक्ट अबाउट R.K. Narayan इज दैट R.K. Narayan हैज ट्रांसलेटेड बोथ इंडियन एपिक्स. दोनों जो हमारे भारतीय काव्य हैं, रामायण और महाभारत, उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है. और ये क्वेश्चन भी मास्टर कैडर में आ चुका है कि रामायण को किसने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया, तो R.K. Narayan. अब क्वेश्चन महाभारत पे भी आ सकता है कि महाभारत को किसने ट्रांसलेट किया, तो वो R.K. Narayan ने किया इंग्लिश में. नाउ द नेक्स्ट फैक्ट अबाउट R.K. Narayan इज दैट R.K. Narayan रोट वन स्क्रीन प्ले और उस स्क्रीन प्ले का नाम है मिस मालिनी. Now come to the next fact about R.K. Narayan. R.K. Narayan wrote articles. उसने articles लिखे 3 newspapers के लिए. ध्यान में रखना, ये बहुत important question है. उसने 3 newspapers के लिए अपने articles लिखे. वो कौन कौन से newspaper थे? The Hindu, The Atlantic and The Justice. आपके paper में ये question आ सकता है कि 4 option दे सकते हैं और आपसे पूछ सकते हैं कि इसमें से किस newspaper के लिए उन्होंने article नहीं लिखे. तो ये ध्यान रखना. द नेक्स्ट फैक्ट अबाउट R.K. Narayan इज दैट कि R.K. Narayan ने एक जर्नल भी स्टार्ट की और उस जर्नल का नाम था इंडियन थॉट. द नेक्स्ट फैक्ट अबाउट R.K. Narayan इज दैट कि R.K. Narayan आल्सो स्टार्टेड वन पब्लिशिंग कंपनी और उस पब्लिशिंग कंपनी का नाम था इंडियन थॉट पब्लिकेशन. नाउ R.K. Narayan हैज वन 3 प्राइजेस, पद्म भूषण, पद्म विभूषण एंड साहित्य एकेडमी अवार्ड. तो इस पे भी एक क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम में
कि आपको चार प्राइज दे दे ऑप्शन में और आपसे पूछ ले कि उसने कौन सा प्राइज नहीं जीता, तो आर के नारायण ने पद्मश्री नहीं जीता, ही हैज वन पद्म भूषण, पद्म विभूषण एंड साहित्य अकेडमी अवार्ड। और आर के नारायण पहला वो इंग्लिश राइटर था जिसने क्या जीता, साहित्य अकेडमी अवार्ड। सो आर के नारायण इज द फर्स्ट इंडियन राइटर राइटिंग इन इंग्लिश हु वॉन साहित्य अकेडमी अवार्ड फॉर हिज नॉवल द गाइड, विच इज वेरी फेमस नॉवल, जिसको मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा। एंड द गाइड वॉज पब्लिश्ड इन 1958 एंड आर के नारायण वॉन द साहित्य अकेडमी अवार्ड इन 1960। तो उन्होंने 1916 में साहित्य अकेडमी अवार्ड जीता अपनी नॉवल द गाइड्स के लिए। नाउ दीज वर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट आर के नारायण एंड नाउ वी विल डिस्कस हिज नॉवल्स वन बाय वन। द फर्स्ट नॉवल ऑफ आर के नारायण इज स्वामी एंड फ्रेंड्स एंड दिस नॉवल वॉज पब्लिश्ड इन 1935। द डेट ऑफ पब्लिकेशन ऑफ दिस नॉवल इज इंपॉर्टेंट, आपको ध्यान रखना है ये नॉवल कब पब्लिश्ड हुई, स्वामी एंड फ्रेंड्स। नाउ This is आर के नारायण फर्स्ट नॉवल। तो अब की बार आप जो मास्टर कैडर की तैयारी करो या आप लेक्चरर इन इंग्लिश की तैयारी करो तो आपने एक चीज ध्यान रखना है कि राइटर का फर्स्ट वर्क और लास्ट वर्क आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अभी अभी जो मास्टर कैडर का एग्जाम हुआ था 29th को जो एग्जाम हुआ था, तो उसमें क्या जी ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा आए थे कि फर्स्ट वर्क कौन सा है और लास्ट वर्क कौन सा है। तो आपने ये चीज ध्यान रखनी है कि एक राइटर का फर्स्ट वर्क कौन सा है और लास्ट वर्क कौन सा है। सो स्वामी एंड फ्रेंड्स इज आर के नारायण फर्स्ट नॉवल दैट वाज पब्लिश्ड इन 1952 एंड दिस नॉवल इज सेट इन द फिक्शनल टाउन मालगुड़ी। मैंने आपको अभी बताया है कि उसने अपनी सारी नॉवल्स की सेटिंग कहा है एक फिक्शनल टाउन मालगुड़ी है, तो ये भी नॉवल किस में सेट थी, मालगुड़ी में सेट थी। और ये नॉवल क्या है जी, एक ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है, एक सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है आर के नारायण की। व्हाई? बिकॉज इन दिस नॉवल आर के नारायण डील्स विद हिज चाइल्डहुड, वो अपने बचपन की बातें बताता है थ्रू द कैरेक्टर ऑफ स्वामी। सो ये ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है डीलिंग विद हिज चाइल्डहुड मेमोरी। और द वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपने इसमें ध्यान रखना है, इसमें स्वामी और उसके दोस्त होते हैं, जैसे शंकर होता है, उसके फ्रेंड्स उनके नाम इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, यू मस्ट रिमेम्बर द नेम स्वामी। तो स्वामी और उसके फ्रेंड्स कौन सा गेम खेलते हैं, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये नेट एग्जाम में पूछा जा चुका है क्वेश्चन कि स्वामी और उसके फ्रेंड्स कौन सा गेम खेलते हैं, तो दे प्ले द गेम ऑफ क्रिकेट। और लास्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट इस नॉवल के बारे में क्या है कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि ग्राहम ग्रीन ने आर के नारायण की हेल्प की क्या इस नॉवल को पब्लिश करने में, कहा इन यूके और ब्रिटेन में। सो दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट दिस नॉवल स्वामी एंड फ्रेंड्स। कम टू द नेक्स्ट नॉवल, द नेक्स्ट नॉवल ऑफ आर के नारायण इज द बैचलर ऑफ आर्ट्स। इसकी डेट ऑफ पब्लिकेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, अब हम इस नॉवल को डिस्कस करते हैं। ये भी एक ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है आर के नारायण की, और किससे डील करती है, डील्स विद आर के नारायण कॉलेज लाइफ एक्सपीरियंस। नाम से पता चल रहा है बैचलर ऑफ आर्ट्स बीए जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, तो उसके कॉलेज लाइफ के एक्सपीरियंसेस हैं। और सेंट्रल कैरेक्टर इसके इस नॉवल का है, वो है चंद्रन। चंद्रन का कैरेक्टर इसमें दर्शाया गया है कि चंद्रन व्हेन ही इज इन कॉलेज, जब चंद्रन कॉलेज में होता है, सो ही फॉल्स इन लव विद अ गर्ल एंड द नेम ऑफ दैट गर्ल इज मलाथी, तो मलाठी के प्यार में पड़ जाता है, लेकिन उनकी मैरिज नहीं हो पाती, बट देयर मैरिज इज नॉट मटीरियलाइज्ड। उनकी मैरिज क्यों नहीं हो पाती, क्योंकि उनके होरोस्कोप उनकी कुंडली मैच नहीं करती, सो दे आर नॉट एबल टू मैरी। देन चंद्रन ही गोज मैड, ही बिहेव्स लाइक मैड, पागलों की तरह बिहेव करता है, ही लीव्स हाउस, घर छोड़कर चला जाता है, ही विजिट्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहता है, but at last he comes back and that's the story. So they yahi hai ki ye novel kis se deal karti hai, transformation of chandran ke change ko darshati hai ki kaise wo ek vidrohi youth se ek mature adult banta hai. So this is the story of this novel that deals with the unrequited, maine kya tha, unfulfilled, adhure pyar ki kahani hai chandran aur malathi ki. So this is the bachelor of arts, it is a autobiographical novel or a semi-autobiographical novel of R.K. Narayan. Come to the next novel.
द डार्क रूम, अगेन इसकी डेट ऑफ पब्लिकेशन इंपॉर्टेंट नहीं है. डार्क रूम एक फेमिनिस्ट नॉवल है, इट इज ए फेमिनिस्ट नॉवल. और ये किससे क्या दर्शाती है, इट डील्स विद द प्लाइट ऑफ इंडियन वाइव्स, जो भारतीय वाइव्स होती हैं, पत्नियां होती हैं, उनकी दुर्दशा को दर्शाती है कि इंडियन सेटअप में क्या होता है, जो इंडियन वाइव्स होती हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं होती, दे आर नॉट गिवन इनफ इम्पॉर्टेंस, उनको ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती. हमारा जो समाज है इट इज ए मेल डोमिनेटेड सोसाइटी, हमारा जो समाज है वो पुरुष प्रधान है, औरतों को ज्यादा इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती. तो इसी बारे में ये कहानी है, द फेमिनिस्ट नॉवल है द डार्क रूम, डील्स विद द प्लाइट ऑफ इंडियन वाइव्स. और इसकी जो सेंट्रल कैरेक्टर है वो सावित्री होती है, और सावित्री का जो हस्बैंड होता है उसका नाम होता है रमनी. तो रमनी क्या करता है, एक इंश्योरेंस कंपनी में काम करता है. इंडिफरेंट का मतलब होता है क्रूअल, तो ही इज द क्रूअल हस्बैंड ऑफ सावित्री. तो सावित्री का जो हस्बैंड होता है वो रमनी होता है, वो एक इंश्योरेंस कंपनी में काम करता है. ही डजंट गिव वैल्यू टू सावित्री, सावित्री के बच्चे भी होते हैं लेकिन वो भी उसको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते. फिर जो रमनी होता है, ही फॉल्स इन लव विद ए लेडी हुज नेम इज शांताबाई. ये रमनी की ऑफिस में ही काम करती है, और जब सावित्री को पता चलता है कि माय हस्बैंड इज इन लव विद शांताबाई, तो सावित्री क्या करती है, अपने हस्बैंड रमनी को जीतने की कोशिश करती है बाय इंप्रूविंग हर लुक्स. वो सुंदर बनने की कोशिश करती है, मेकअप वगैरह अप्लाई करती है, बट रमनी इज नॉट अट्रैक्टेड. सो एट लास्ट सावित्री इज फेड अप, सावित्री तंग आ जाती है अपने हस्बैंड से और वो घर छोड़ के चली जाती है. एंड शी डिसाइड्स टू कमिट सुसाइड, सुसाइड करने का मन बना लेती है. एंड शी जंप्स इनटू द रिवर आल्सो, बट शी इज सेव्ड बाय ए बर्गलर, एक चोर होता है जो उसे बचा लेता है और उसे एक गांव में ले जाता है. वहां पर जो सावित्री है शी स्टार्ट्स वर्किंग इन ए टेम्पल, एक टेम्पल में काम करना लग जाती है. लेकिन बार बार उससे यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप कहाँ से आई, कहाँ से आए, तो बार बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं. और सावित्री को फिर क्या आती है, होम सिकनेस आती है, घर की याद आती है, उसे अपने बच्चों की चिंता होती है. तो एट लास्ट शी रिटर्न्स टू रमनीज हाउस, अपने घर वापस आ जाती है, बट देयर शी इज नॉट वेलकम्ड, उसका कोई स्वागत नहीं किया जाता, तो वो अपना एक नीरस सा जीवन वहां पर जीना शुरू कर देते. तो दिस इज द स्टोरी ऑफ द डार्क रूम, दैट द वाइफ इज नॉट गिवन इम्पोर्टेंस. तो ये नेक्स्ट नॉवल है द डार्क रूम, जिसके 3 सेंट्रल कैरेक्टर हैं, सावित्री, रमनी, शांताबाई, और इट इज ए फेमिनिस्ट नॉवल. कम टू द नेक्स्ट नॉवल, नेक्स्ट नॉवल का नाम है द इंग्लिश टीचर. दिस इज अगेन ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल. आर के नारायण ने 3 ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल लिखे हैं जो आपने ध्यान रखना है, स्वामी एंड फ्रेंड्स, द बैचलर ऑफ आर्ट्स और इंग्लिश टीचर. इन 3 नॉवल्स को हम ट्रायलॉजी भी कहते हैं, ट्रायलॉजी, TRILOGY. ट्रायलॉजी क्या होता है, ए कलेक्शन ऑफ 3, ट्राई मैंने 3 होता है. सो ये 3 ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल्स है आर के नारायण की. यू मस्ट रिमेंबर स्वामी एंड फ्रेंड्स, मैं रिपीट कर रहा हूँ, स्वामी एंड फ्रेंड्स, The Bachelor of Arts and the English Teacher. ये सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है, और ये नॉवल किसको डेडिकेटेड है, आर के नारायण की रियल वाइफ को, जिसका नाम है राजम. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि इंग्लिश टीचर किसको डेडिकेटेड है, उसकी वाइफ को. और इसकी स्टोरी क्या है, एक्चुअली द सेंट्रल कैरेक्टर ऑफ दिस नॉवल इज कृष्णा. कृष्णा हु इज द इंग्लिश टीचर एंड ही लीड्स ए लोनली लाइफ इन ए कॉलेज. तब उसकी वाइफ सुशीला और उसकी जो बेटी है वहां पर रहने के लिए आ जाते हैं. तो उसकी जिंदगी में क्या जी, कुछ एक अनर्जी आती है, क्योंकि वो डेडिकेटेड, वो फिर कुछ किसका केयर करने लग जाता है, अपनी वाइफ सुशीला और अपनी बेटी का. बट व्हाट हैपेंस दैट सुशीला डाइज, सुशीला मर जाती है. सुशीला के मरने के बाद कृष्णा का जो अपनी लाइफ में इंटरेस्ट होता है वो खत्म हो जाता है. फिर एक पर्सन इसको बताता है कि वो सुशीला से बात कर सकता है विद हिज मेडिटेटर, मतलब कि उसके थ्रू वो सुशीला से बात कर सकता है, डेड उसकी वाइफ से. फिर कृष्णा क्या करता है, ही हिमसेल्फ डिसाइड्स टू टॉक टू हिज वाइफ. तो वो मेडिटेशन की तरफ जाता है, तभी इसमें क्या है, सेल्फ रियलाइजेशन. सेल्फ रियलाइजेशन का मतलब होता है कि जब आप अंतर ज्ञान प्राप्त कर लेते हो, जब आप ज्ञान की उस सीमा तक पहुंच जाते हो, देन यू कैन टॉक इवन टू द डेड पर्सन.
तो कृष्णा फिर एट द एंड ऑफ दिस नॉवल क्या होता है, वो किससे बात करने लग जाता है, अपनी वाइफ, डेड वाइफ से भी बात करने लग जाता है. सो दिस इज द स्टोरी ऑफ दिस नॉवल, द इंग्लिश टीचर. सो दिस वेरी इंपॉर्टेंट नॉवल, और इसका डेट ऑफ पब्लिकेशन भी आप याद रखना, दैट दिस नॉवल वॉज पब्लिश्ड इन 1945. एक मैंने आपको डेट ऑफ पब्लिकेशन बताया स्वामी एंड फ्रेंड्स का, दैट वॉज पब्लिश इन 1935 एंड इट इज पब्लिश इन 1945. और अनदर इंपॉर्टेंट फैक्ट अबाउट दिस नॉवल इज दैट इस नॉवल को यूएसए में एक अनदर टाइटल से पब्लिश किया गया जिसका नाम था ग्रेटफुल टू लाइफ एंड डेथ. कम टू द नेक्स्ट नॉवल, मिस्टर संपत, और इसका सब टाइटल है द प्रिंटर ऑफ मालगुड़ी. इट्स नॉट सो इंपॉर्टेंट नॉवल, लेकिन फिर भी आपको इसके बारे में पता होना चाहिए. सेंट्रल कैरेक्टर आपको पता ही चल रहा है कि इस नॉवल का जो सेंट्रल कैरेक्टर है मिस्टर संपत है. दिस ये जो नॉवल है इट इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है. पहले पार्ट में क्या होता है, मिस्टर संपत जो एक प्रिंटर होता है और उसका एक फ्रेंड होता है मिस्टर श्रीनिवास जो एडिटर होता है, वो एक जर्नल शुरू करते हैं. जर्नल का नाम होता है द बैनर, द बैनर. और सेकेंड पार्ट में क्या करते हैं कि मिस्टर श्रीनिवास और मिस्टर संपत वो क्या जी एक मूवी बनाने का डिसीजन लेते हैं, बट दे आर नॉट एबल टू प्रोड्यूस द नॉवल, सॉरी मूवी. सो दिस इज द स्टोरी ऑफ दिस नॉवल मिस्टर संपत द प्रिंटर ऑफ मालगुड़ी. और इसको एक इस पे एक फिल्म भी बनी और फिल्म का नाम भी क्या था, मिस्टर संपत था. तो दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना. Come to the next novel and the name of the next novel is The Financial Expert. ये नारायण's masterpiece है, उसकी best novel है. और इस novel की कहानी आर.के. नारायण के brother ने उसको बताई थी. That's important. और इसमें जो central character होता है वो होता है माग्या. माग्या एक financial expert होता है. ये क्या करता है, गांव वालों को advice देता है कि कैसे वो अपनी money spend कर सकते हैं. So that's really important. Deals with Magya, the financial expert who advises his town's people about financial matter. So, these are all important facts in this novel. Ke. Waiting for Mahatma. This is another novel. Naam se pata chal raha hai, Waiting for Mahatma. Yeah, Mahatma stand for Mahatma Gandhi. So, this novel kya ji ek Gandhian novel hai. And this novel deals with Mahatma Gandhi's fictional visit to Malgudi. Uski kalpanik yatra dikhai gayi Malgudi mein. और ये कब लिखी गई थी, जब क्या चल रहा था, हमारा एक आंदोलन चल रहा था, भारत छोड़ो आंदोलन, इंडिया क्विट मूवमेंट. एंड इट डील्स विद गांधीज फिक्शनल विजिट टू मालगुड़ी. लेकिन इस नॉवल में दो एक लव स्टोरी भी है. और लव स्टोरी किस में है, श्रीराम में, जो कि प्रोटैगनिस्ट है, जो मेन कैरेक्टर है इस नॉवल का, और भारती जो एक एक्टिव मेंबर होती है इस मूवमेंट की, तो उनकी कैसी रोमांटिक लव स्टोरी भी है. तो ये चीजें सिर्फ इंपॉर्टेंट है इस नॉवल के बारे में, अदर थिंग्स आर नॉट सो इम्पॉर्टेंट. कम टू द नेक्स्ट नॉवल, नेक्स्ट नॉवल का नाम है द गाइड. दैट्स रियली वेरी इंपॉर्टेंट नॉवल ऑफ आर.के. नारायण की, ये सबसे इंपॉर्टेंट नॉवल है. एक तो इसका डेट ऑफ पब्लिकेशन याद रखना आपको, ये नॉवल कब पब्लिश हुई थी, 1958 में पब्लिश हुई थी. और ये कब पब्लिश हुई थी, जब आर.के. नारायण यूएसए में था, अमेरिका में था. और ये पहली नॉवल थी, पहली इंडियन नॉवल इन इंग्लिश जिसने साहित्य एकेडमी अवार्ड जीता 1960 में. और मैंने आपको बताया था कि आर.के. नारायण बिकेम द फर्स्ट इंडियन राइटर टू विन द साहित्य, द फर्स्ट इंडियन राइटर राइटिंग इन इंग्लिश, जो इंग्लिश में लिखता है, टू विन द साहित्य एकेडमी अवार्ड. और दैट आई हैव डिस्कस. और इस नॉवल की जो सेटिंग है, एक तो मालगुड़ी है और एक गाँव है, गाँव का नाम है मंगल. एक्चुअली इसका जो सेंट्रल कैरेक्टर है वो राजू है. जब ये नॉवल शुरू होती है तो ही जस्ट ए गाइड. लेकिन कैसे वो गाइड से एक सेंट बन जाता है एट द एंड ऑफ द नॉवल, तो वो चेंजेस दिखाया गया है, ट्रांसफॉर्मेशन दिखाया गया राजू का फ्रॉम ए गाइड टू ए स्पिरिचुअल मैन. अब इसके जो सेंट्रल कैरेक्टर क्या है, पहला राजू है द गाइड, इसके कैरेक्टर इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखने चाहिए तीनों. दूसरा हमारा जो कैरेक्टर है वो मार्को है, द आर्कियोलॉजिस्ट. अब आर्कियोलॉजिस्ट क्या होता है, आर्कियोलॉजिस्ट वो होता है जो पुरानी केव्स, गुफाओं को, जब बिल्डिंग्स को स्टडी करता है, उन्हें हम आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं. उसकी वाइफ होती है रोजी, जो बाद में राजू की बिलवेड बन जाती है. और इसमें एक कैरेक्टर होता है वैलन, द इनोसेंट विलेजर,
जो राजू को क्या समझ लेता है, एक सेंट समझ लेता है। अगर स्टोरी क्या है, इस नॉवल की स्टोरी आपको डिटेल में पता होनी चाहिए कि जब ये नॉवल शुरू होती है तो मार्को और रोजी वो कहाँ आते हैं, मालगुडी आते हैं। मार्को वहां पे वहां की केव्स को स्टडी करना चाहता है, तो राजू उनका गाइड बन जाता है। अब मार्को क्या है जी, हमेशा अपने काम में बिजी रहता है, और रोजी क्या होती है, शी लाइक्स डांसिंग एंड शी वॉन्ट्स टू बिकम ए डांसर, लेकिन मार्को को डांसिंग पसंद नहीं है। राजू क्या होता है, ही इज लाइक ए फ्लर्ट टाइप पर्सन, एक फ्लर्ट बंदा होता है। वो रोजी को क्या करता है, उसकी डांसिंग के लिए प्रेज करता रहता है और उसको कॉम्प्लीमेंट करता रहता है, उसकी प्रेज करता रहता है। तो परिणाम क्या होता है, व्हाट इज द रिजल्ट, रिजल्ट ये होता है कि जो रोजी है राजू के प्यार में पड़ जाती है। जब मार्को को पता चलता है कि रोजी किससे प्यार करती है, राजू से, तो वो उससे गुस्सा होता है और उसको छोड़कर चला जाता है। फिरोजी राजू के साथ रहने लग जाती है। राजू किसी न किसी तरीके से एक स्टेज शो कंडक्ट करवाता है, डांसिंग शो, और वो डांसिंग शो बहुत बिग सक्सेस होता है और रोजी बिकम्स अ ग्रेट डांसर। अब जब रोजी एक ग्रेट डांसर बन जाती है तो रोजी क्या करती है, बहुत सारी इनकम लेकर आती है। अब राजू क्या करता है, रोजी को एज ए प्रिजनर रखता है, वो किससे मिलने नहीं देता, उसको बाहर नहीं निकलने देता, बहुत सारी पाबंदियां लगा देता है रोजी पे। और राजू क्या होता है, ही फॉल्स इन बैड कंपनी, बुरी कंपनी में पड़ जाता है, शराब पीने लग जाता है, जुआ खेलने लग जाता है। तो रोजी क्या फील करती है, चीटेड फील करती है, कि वो समझती है कि मुझे तो एक पैसे मशीन के रूम में यूज किया जा रहा है। तो एक दिन मार्को कैजी रोजी को एक लेटर लिखता है, उस लेटर में ये लिखता है रोजी को कि आपके कुछ ज्वेलरी मेरे पास है, अगर आप लेना चाहो तो आप ले सकते हो। अब वो लेटर राजू के पास पहुंचता है, क्योंकि कोई भी लेटर रोजी के पास डायरेक्टली नहीं पहुंचता। तो राजू उस लेटर को पढ़ता है, राजू पहले लालची है तो वो क्या करता है, रोजी को बिना बताए एक लेटर लिख देता है और मार्को को भेज देता है और नीचे साइन कर देता है रोजी का नाम लिख के। मार्को के पास जब ये लेटर पहुंचता है तो मार्को हैंडराइटिंग पहचान लेता है, वो पहचान लेता है कि ये लेटर रोजी ने नहीं लिखा। अब वो क्या कर देता है, केस कर देता है, और राजू फंस जाता है किसमें, फोर्जरी में, और राजू को जेल हो जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने साल के लिए वो जेल जाता है, 2 साल के लिए वो जेल जाता है। यू मस्ट रिमेंबर दिस फैक्ट दैट ही इज इम्प्रिजन फॉर 2 ईयर्स। जब राजू को जेल हो जाती है तो राजू को छोड़कर चली जाती है। 2 साल के बाद जब राजू जेल से बाहर निकलता है तो वो होमलेस होता है, उसकी एक बूढ़ी माँ होती है जो मर जाती है। तो वैसे घूमते घूमते वो एक डिजर्टेड टेम्पल में आ जाता है, एक मंदिर में पहुंच जाता है, बिल्कुल कोई वहां पर कोई पुजारी नहीं रहता, वहां पर मंदिर में आकर बैठ जाता है। तो वहां पर वेलन नाम का एक मासूम, एक इनोसेंट विलेजर आता है, वो राजू को कह जी संत समझ लेता है। क्यों संत समझ लेता है, क्योंकि राजू की 2 साल जेल में रहने के कारण उसकी बड़ी बड़ी दाढ़ी आ गई है, तो उसको संत समझ लेता है। और फिर क्या करता है कि मंगल गांव के जो भी लोग हैं वहां पर आने लग जाते हैं, उसके पैर छूने लग जाते हैं, उसके लिए फल फ्रूट लेकर आते हैं। तो राजू को बड़ा अच्छा लगता है कि ये वो राजू क्या जी एज ए सेंट एक्सेप्ट कर लेता है और वहां रहने लग जाता है। अब होता क्या है कि कई दिन वहां पर गाँव में बारिश नहीं होती, काफी लंबे समय से। फिर ये सोचा जाता है कि जो पुजारी है अगर वो फास्ट रखता है तो बारिश आ जाएगी। अब गांव वाले राजू को मजबूर करते हैं कि वो फास्ट रखें। अब राजू को संत तो है नहीं, वो जानता है कि वो रियलिटी में क्या है। तो वो एक दिन वेलन को बताता है कि मैं कोई संत सुंत नहीं हूं, बट वेलन और गांव वाले विश्वास नहीं करते, बल्कि वहां पे पहरा देने लग जाते हैं राजू के चारों तरफ। अब राजू भाग भी नहीं सकता, भी वो संत की वो जो प्रिस्ट है उसकी क्या करते हैं, देख रेख करते हैं। राजू कह जी अनविलिंगली फास्ट स्टार्ट करता है, लेकिन धीरे धीरे क्या है जी उसके मन में परिवर्तन आता है कि गांव वालों का मेरे में इतना विश्वास है, तो वो सच्चे मन से फास्ट करने लग जाता है। अब होता क्या है कि जब ये नोवेल शुरू होती है, सॉरी, जब ये नोवेल खत्म होती है तो क्या होता है, आसमान में बादल आ जाते हैं और राजू बेहोश होकर राजू गिर जाता है, और यहां से एंडिंग कर दी जाती है नोवेल की। अब हमें ये नहीं बताया जाता कि राजू की डेथ हुई या राजू बेहोश हुआ, इसी के साथ ये नोवेल खत्म हो जाती है। तो दिस इज द स्टोरी ऑफ दिस नॉवल, मैंने डिटेल से डिस्कस किया बिकॉज दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट नॉवल ऑफ आर के नारायण।
तो ये मैंने आपको बता दिया, राजू को 2 साल की सजा होती है अपने एक्ट ऑफ फोर्जरी के लिए, झूठे किसी और के साइन करने के लिए। और फिर इस नॉवल को गाइड को एक मूवी भी बनाई गई इस पे, और मूवी बनाई थी, मूवी का नाम भी गाइड था, जिसको बनाया था विजय आनंद ने। विजय आनंद ने इसको डायरेक्ट किया था, और इसमें राजू का रोल किया था देवानंद ने, और रोजी का रोल प्ले किया था वहीदा रहमान ने। ये आपने याद रखना है कि इसको डायरेक्ट किसने किया था, विजय आनंद ने, और हीरो कौन था, हीरोइन कौन था। तो दीज वर द सम ऑफ द इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अब हम चलते हैं उसकी नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट नॉवल की तरफ, जिसका नाम है द मैन ईटर ऑफ मालगुडी। इसका डेट ऑफ पब्लिकेशन भी इंपॉर्टेंट है, ये पब्लिश हुई थी 1961 में। ये आर के नारायण की नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नॉवल है, और इस नॉवल में आर के नारायण क्या यूज करता है, मिथिकल टेक्निक यूज करता है। अब मिथिकल टेक्निक क्या होता है, मिथिकल टेक्निक का मतलब होता है पुरानी कहानियों को यूज करना, मिथ्स को यूज करना। और इसमें वो कौन सा मिथ यूज करता है, भस्मासुरा मिथ यूज करता है। भस्मासुरा एक राक्षस था जिसे शिव से वरदान प्राप्त हुआ कि वो जिसके सिर पर हाथ रखेगा वो भस्म में चेंज हो जाएगा। तो जैसे भस्मासुरा क्या करता है, उसको वरदान मिलता है शिव से, तो वो सबसे पहले किसकी तरफ बढ़ता है, शिव की तरफ ही बढ़ जाता है, कि शिव को कहता है कि मैं तेरे सिर पर हाथ रख के देखता हूं कि आप भस्म, मेरा आपका वरदान सही है या नहीं। तो शिव वहां से भाग जाते हैं, और वो क्या है जी, श्री नारायण के पास जाते हैं, श्री कृष्ण के पास जाते हैं, कहते हैं कि ऐसे ऐसे मैंने एक वरदान दे दिया और वो मेरे पीछे ही लगा हुआ है। तो वो क्या करते हैं, श्री नारायण क्या करते हैं, एक सुंदर नारी का रूप लेते हैं, और भस्मासुरा जो होता है उसके महल में चले जाते हैं, और वहां पर डांस करने लग जाते हैं। अब भस्मासुरा भी क्या है जी, उस डांस में इतना मगन हो जाता है कि वो भी क्या है जी, श्री कृष्ण के साथ डांस करने लग जाता है। अब श्री कृष्ण क्या है जी, डांस करते करते वो उसको शराब भी पिलाते रहते हैं, तो शराब पिलाते पिलाते उसको नशा चढ़ जाता है। तो डांस करते करते श्री कृष्ण जी क्या करते हैं, अपना हाथ अपने सिर पे रख देते हैं, और भस्मासुरा भी क्या है जी, उस एक्शन को इमिटेट करते हैं, नकल करते हैं, और भस्मासुरा भी अपना हाथ अपने सिर पे रखता है। जैसे वो अपने हाथ अपना सिर पे रखता है तो वो किस में हो जाता है, भस्म मीन्स राख में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस मिथ को उसने यूज किया, क्योंकि इस नॉवल में दो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं, एक है नटराज और एक है वासु। नटराज तो बहुत अच्छा आदमी है, ही इज ए प्रिंटर एंड ही रिप्रेजेंट द फोर्सेस ऑफ गुड, अच्छाई को दर्शाता है। वासु जो एक टैक्सीडर्मिस्ट है। अब टैक्सीडर्मिस्ट क्या होता है, वो व्यक्ति होता है जो जानवरों के खाल का व्यापार करता है, उसे हम टैक्सीडर्मिस्ट कहते हैं, वन हु डील्स इन एनिमल फ्लैश। ये एक बुरा आदमी होता है। तो ये क्या करता है, मालगुडी आता है और नटराज की प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर एक कमरा होता है, वहां पर रहने लग जाता है। वहां पर जब रहने लग जाता है तो ये वासु बड़ा एक स्ट्रोंग आदमी होता है, तो वहां पर वो जानवरों को मार मार कर उनकी कैदी खाल वहां पर सुखाने लगता है, तो वहां पर स्मेल फैल जाती है। तो गांव वाले बड़े परेशान होते हैं, वो नटराज को कहते हैं कि आप कहो कि वासु को अपना कमरा खाली करवाओ, लेकिन वासु इतना स्ट्रोंग होता है कि वो नटराज को डरा देते हैं। वो कहता है मैं कमरा खाली नहीं करता, और उसको अब रेंट भी नहीं देता। तो गांव वाले बड़े परेशान होते हैं। अब गांव वालों ने क्या करना होता है, एक जुलूस निकालना होता है, एक प्रोसेशन निकालना होता है, जिसमें एक हाथी एलिफेंट जिसका नाम क्या है जी, कुमार है, वो आगे आगे चलेगा। वासु नटराज को कहता है कि मैं क्या करूंगा, एलिफेंट को शूट करूंगा। अब एलिफेंट को शूट करेगा तो वहां भगदड़ मच जाएगी, तो बहुत सारे गांव वाले मारे जाएंगे। तो नटराज बड़ा परेशान होता है कि मेरे कारण इतने सारे गांव वाले मारे जाएंगे। लेकिन जब प्रोसेशन शुरू होता है तो प्रोसेशन बड़ी अच्छे ढंग से पास हो जाता है, चल हो जाता है। तो नटराज वापस आता है देखने के लिए कि वासु ने उसको शूट क्यों नहीं किया। जब वो उसके कमरे में जाता है तो क्या देखता है कि वासु मरा हुआ है। अब वासु मरा कैसे, एक्चुअली उस कमरे में मॉस्किटो थे, तो उनमें से एक मॉस्किटो क्या जी, उसके फोरहेड पर बैठ जाता है, उसके माथे पर बैठ जाता है। तो वासु जोर से क्या जी, अपने हाथ से क्या जी, अपने माथे पे मारता है मच्छर को मारने के लिए, मॉस्किटो को मारने के लिए। लेकिन मॉस्किटो तो नहीं मरता, लेकिन वासु मर जाता है। तो इस प्रकार वासु अपनी डेथ के लिए खुद ही जिम्मेवार है, जैसे कि भस्मासुरा क्या था, अपनी डेथ के लिए खुद जिम्मेवार था। तो ये स्टोरी है द मैनेटर ऑफ मालगुडी। आपको दो कैरेक्टर याद रखने हैं, नटराज और वासु, और भस्मासुरा मिथ यूज करता है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट।
मिथिकल टेक्निक यूज करता है और इसमें कुमार एक एलिफेंट का नाम है। नेक्स्ट उसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट नॉवल है द वेंडर ऑफ स्वीट्स विच वॉज पब्लिश्ड इन 1967, इट्स डेट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। ये पंजाब में पहले ग्रेजुएशन में लगती थी वेंडर ऑफ स्वीट्स। ये नॉवल भी क्या है जी, गांधी के इन्फ्लुएंस को दर्शाती है द वेंडर ऑफ स्वीट्स, इसलिए कि ये गांधियन नॉवल है। और इसमें जो सेंट्रल कैरेक्टर है वो है जगन। जगन पर गांधी के प्रभाव को दर्शाया जाता है, जो कि एक जो हमारा टाइटल है द वेंडर ऑफ स्वीट्स, स्वीट सेलर वो जगन ही है। तो ये अपनी दुकान चलाता है और इसकी वाइफ की डेथ हो जाती है, तो इसका बेटा होता है, बेटे का नाम होता है माली, माली बेटे का नाम होता है। जब इसकी वाइफ की डेथ हो जाती है तो ये अपने बेटे को बड़े लाड़ प्यार से पालता है, ये दूसरे शब्दों में ये उसे स्पॉइल्ड कर देता है, बिगाड़ देता है। जब वो कॉलेज में जाता तो उसका पढ़ने का इंटरेस्ट नहीं होता, फिर वो अपने फादर को कहता है कि मैंने तो अमेरिका जाना है, आई वॉन्ट टू बिकम ए क्रिएटिव राइटर। तो जगन को बिना बताए वो क्या कर लेता है, एक पासपोर्ट भी ले लेता है और वहां से अमेरिका चला जाता है। अमेरिका से वो लेटर लिखता है और जगन क्या जी, वो लेटर सभी गांव वालों को दिखाता है, बड़ा खुश होता है। तो बाद में क्या होता है कि उसका जो बेटा होता है वो वापस आ जाता है एक लड़की के साथ, लड़की का नाम होता है ग्रेस, जो एक फॉरेनर होती है, और अपने फादर को आकर कहता है कि मैंने इससे क्या कर लिया, मैरिज कर लिया। लेकिन एक्चुअली उसने मैरिज नहीं की होती, वो उसकी बिलावेड होती है। अब माली क्या करता है कि एक और स्कीम लेकर आता है कि अपने फादर को कहता है कि मैं अब क्या करना चाहता हूँ, एक मशीन फैक्ट्री बनाना चाहता हूँ। लेकिन उसका फादर क्या जी उसमें यस नहीं करता, क्योंकि वो पहले बहुत सारे पैसे बर्बाद कर चुका है। तो इतने में क्या जी, उसका जो बेटा होता है उसको क्या कर लेती है, पुलिस पकड़ लेती है, क्योंकि वो अल्कोहल पीकर, शराब पीकर वो गाड़ी चला रहा होता है। जब उसके बेटे को पुलिस पकड़ लेती है तो जो जगन है वो इंटरेस्ट खो देता है, पहले बहुत सारे उसके झगड़े होते हैं अपने बेटे के साथ, इसलिए वो इवन काम करना भी बंद कर देता है, अपनी शॉप भी बंद कर देता है। जब उसके बेटे को पकड़ लेते हैं और उसका बेटा क्या जी ग्रेस को भी छोड़ देता है, तो जगन अपने एक कजन को कहता है कि इसको कई दिन जेल में रहने दो, तभी ये सुधरेगा, क्योंकि इसने बहुत गलत काम किए हैं। और साथ में वो कुछ पैसे देता है ताकि ग्रेस के लिए टिकट खरीदी जा सके, ग्रेस को वापस भेजा जा सके। तो इस प्रकार ये एक एक, एक स्वीट वेंडर की स्टोरी है कि ही इज अ वेरी गुड फादर, लेकिन ड्यू टू हिज एक्सेसिव लव फॉर हिज सन ही स्पॉइल्स हिम। और बिल्कुल गांधी की तरह ये नॉन वायलेंस में बिलीव करता है, सिंपल लिविंग, हाई थिंकिंग में बिलीव करता है। और ये सबसे ज्यादा किससे प्रभावित होता है, भागवत गीता से, दैट्स रियली वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपने याद रखना है। और ये एक बुक भी लिखना चाहता है और बुक का नाम होता है द नेचुरल वे ऑफ लिविंग। ये सारी चीजें आपने ध्यान रखनी है, गांधियन नॉवल है, जगन इसका सेंट्रल कैरेक्टर है, उसके बेटे का नाम माली है और उसकी बेटी, बेटे की जो बिलवेड होती है उसका नाम ग्रेस है, भागवत गीता से ये इन्फ्लुएंस्ड होता है, और एक कौन सी बुक लिखना चाहता है, द नेचुरल वे ऑफ लिविंग। दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट द वेंडर ऑफ स्वीट्स। दिस इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट नॉवल ऑफ आर के नारायण। और इसमें वो एक कहावत यूज करता है जगन, वो क्या करता है, कंकर टेस्ट एंड यू विल हैव कंकर्ड द सेल्फ। कहता है कि अपनी जुबान पे, अपने टेस्ट पे, अपने मन पे नियंत्रण करो, आपने सब कुछ जीत लिया, ये उसकी एक कहावत होती है। तो these are some important facts about the vendor of sweets. Come to the next novel. The next novel is the painter of signs. ये novel किसके लिए important है, क्योंकि इस novel में आर के नारायण talks about family planning. Family planning को discuss करता है, जिसे हम कहते हैं कि population control की बात करता है। और इसमें एक अधूरे प्यार की भी कहानी है, कि इसमें रमन में जो एक painter होता है और डेजी ये एक सोशल रिफॉर्मर होती है, जो फैमिली प्लानिंग का काम कर रही है, जो पॉपुलेशन रिड्यूस करने का काम कर रही है, तो उसके लिए लोगों को जागरूक कर रही है, तो उनके अधूरे प्यार की कहानी। तो यही इंपॉर्टेंट फैक्ट है इस नॉवल के बारे में, अदरवाइज दिस नॉवल इज नॉट सो इम्पोर्टेंट। कुछ और नॉवल करते हैं आर के नारायण की, जैसे ए टाइगर फॉर मालगुड़ी।
अब इस नॉवल में सेंट्रल कैरेक्टर ही टाइगर होता है। ये एक बीस्ट फेबल है। अब बीस्ट फेबल क्या होता है, एक प्रकार की नॉवल होती है बीस्ट फेबल। बीस्ट फेबल वो होता है जिसमें जो कैरेक्टर होता है वो जानवर होता है, जैसे कि जॉर्ज ऑरवेल की एनिमल फार्म आपने सुना होगा, वो भी एक बीस्ट फेबल है। तो टाइगर फॉर मालगुडी भी एक बीस्ट फेबल है, क्योंकि इसका सेंट्रल कैरेक्टर एक एनिमल है, टाइगर है, जो इंसानों की तरह बात करता है। और इसमें टाइगर क्या करता है, एक मॉन्क मंक के साथ अपने क्या करता है, एक्सपीरियंसेस को बताता है। बस इतना इंपॉर्टेंट, अदरवाइज नॉट सो इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट नॉवल इज टोकेटिव मैन। टोकेटिव मैन, ये जो नॉवल एक नॉवलिस्ट है, एक जर्नलिस्ट के बारे में है, तो ये एक जर्नलिस्ट की डिजायर से डिस्कस करती है, ये इतनी इंपॉर्टेंट नॉवल नहीं है। नेक्स्ट नॉवल इज द वर्ल्ड ऑफ नागाराज। नागाराज इसमें सेंट्रल कैरेक्टर है, तो वो बड़ी एक पीसफुल लाइफ जी रहा होता है, लेकिन जब उसके भाई का बेटा उसके घर रहने आता है तो उसकी लाइफ बड़ी डिस्टर्ब हो जाती है, तो वो कहानी है। तो ये इतनी नॉवल इंपॉर्टेंट नहीं है, नाम नाम याद रख लेना। ये टाइगर फॉर मालगुडी ध्यान रखना, एक बीस्ट फेबल है, टोकेटिव मैन जर्नलिस्ट डिजायर को डील करती है, द वर्ल्ड ऑफ नागाराज नागाराज की लाइफ को डील करती है, जो बड़ी पीसफुल लाइफ जी रहा होता है, लेकिन जब उसके ब्रदर जब उसका नेफ्यू जब उसका भतीजा उसके पास रहने आता है तो उसकी लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है। ये आर के नारायण की लास्ट नॉवल है, ग्रैंड मदर्स नॉवल, और ये ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है। और ये क्या किससे डील करती है कि आर के नारायण की जो ग्रेट ग्रैंड मदर थी वो इलोप हो गई थी, घर से भाग गई थी, तो उसकी कहानी बताती है। तो आर के नारायण की फर्स्ट नॉवल स्वामी एंड फ्रेंड्स आपको याद रखना, लास्ट नॉवल उसकी याद रखना ग्रैंड मदर्स टेल, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और उसकी फेमस नॉवल्स हैं वो मैंने सारी आपके साथ डिस्कस कर ली है। अब हम चलते हैं ऑटोबायोग्राफीज। आर के नारायण ने दो ऑटोबायोग्राफी लिखी हैं। पहली ऑटोबायोग्राफी का नाम है माय डेटलेस डायरी। ये कब लिखी थी, जब आर के नारायण इंग्लैंड अमेरिका में था। और ये क्या है जी, एक मेमोयर है। अब मेमोयर क्या होता है, MEMOIR, मेमोयर बना है मेमोरी से। मेमोयर वो होता है जिसमें एक राइटर अपनी पास्ट की मेमोरीज के बारे में लिखता है। तो जब आर के नारायण अमेरिका में था तो उसने वहां के लोगों से बातचीत की, तो उस बातचीत को उसने इस बुक में लिखा जिसका नाम था माई डेटलेस डायरी, बस ये ध्यान रखना। नेक्स्ट उसकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है माई डेज, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो माई डेज है उसकी चाइल्डहुड लाइफ को दर्शाती है, जो उसने चाइल्डहुड कहाँ गुजारा, चेन्नई में, तो ये ध्यान रखना। ये उसकी दो ऑटोबायोग्राफीज है, माई डेटलेस डायरी एंड माई डेज। नाउ कम टू नॉन फिक्शन। आर के नारायण ने कुछ नॉन फिक्शनल वर्क भी लिखे हैं। फर्स्ट नॉन फिक्शन का नाम है नेक्स्ट संडे। नेक्स्ट संडे एक्चुअली क्या है जी, इट इज ए कलेक्शन ऑफ वीकली एसेस। और ये वीकली एसेस मीन्स ये इट इज ए कलेक्शन ऑफ एसे, और एसे क्या आता था, एक आफ्टर ईच एंड एवरी वीक। और इस एसे में वो क्या करता था, अपने थीम्स और अपने प्रोटैगनिस्ट, अपने सेंट्रल कैरेक्टर्स के बारे में बताता था। तो दिस नॉन फिक्शन नेक्स्ट संडे, इट थ्रोज लाइट ऑन द थीम्स एंड प्रोटैगनिस्ट ऑफ हिज नॉवेल्स। ठीक है, तो दैट्स नेक्स्ट नॉन फिक्शनल वर्क इज एन एमेरोल्ड रूथ। ये जो नॉन फिक्शनल जो वर्क है, इट इज ए ट्रेवलॉग। ट्रेवलॉग जानते हो, ट्रेवलॉग मीन्स अ वर्क रिटन अबाउट ट्रेवल्स, यात्रा के बारे में जो लिखा जाता है उसे ट्रेवलॉग कहते हैं। और ये वर्क आर के नारायण ने किस लिए लिखा था, टू प्रमोट टूरिज्म इन कर्नाटका। तो ये वर्क है, आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट वर्क का नाम है ए राइटर्स नाइटमेयर। एक्चुअली ये जो नॉन फिक्शनल वर्क है, ए कलेक्शन ऑफ ऐसे है, और ये अपने एक ऐसे के लिए फेमस है। इसमें एक बड़ा फेमस ऐसे है, मिसगाइडेड गाइड। इस ऐसे में आर के नारायण, जो उसकी नॉवल थी गाइड, मैंने आपको बताया था कि उस पर एक मूवी बनी द गाइड, तो वो उस मूवी के साथ खुश नहीं था, तो उस पर उसने ऑब्जेक्शन रेज किए। और उस ऑब्जेक्शन रेज पे जो ऐसे लिखा जिसका नाम था मिसगाइडेड गाइड। तो ये उसके नॉन फिक्शनल वर्क है। अब हम डिस्कस करते हैं आर के नारायण कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज।
पहले कलेक्शन का नाम है गॉड्स डिमन्स एंड अदर्स, जैसे नाम से पता चल रहा है ये किसका कलेक्शन है, इसमें कौन सी कहानियां हैं जो कहां से ली गई हैं, प्राचीन इंडियन एपिक से, एंशियंट इंडियन एपिक से। दूसरे कलेक्शन का नाम है ए हॉर्स एंड टू गॉड्स, ये जो बुक थी इसको किसने इलस्ट्रेट किया था, आर के नारायण के ब्रदर ने, आर के लक्ष्मण ने, इसमें जो पेंटिंग वगैरह थी, जो चित्र वगैरह थे उसके ब्रदर ने बनाए थे, आर के लक्ष्मण ने। नेक्स्ट वर्क का नाम है अंडर द बनियन ट्री, और इसमें कौन सी स्टोरी फेमस है, अंडर द बनियन ट्री बड़ी फेमस है। अंडर द बनियन ट्री क्या है जी, एक गांव की कहानी है जिसमें एक स्टोरी टेलर होता है, वो गांव वालों को कहानियां सुनाता है, तो खूब अच्छे अच्छे कहानी सुनाता है, बट एट लास्ट द स्टोरी टेलर रियलाइजेस, वो क्या महसूस करता है कि अब उसकी जो कहानी सुनाने की जो कैपेसिटी है वो खत्म हो गई है, तो इसलिए वो गांव वालों को बताता है कि आज के बाद वो कहानी नहीं सुनाएगा। तो ये कहानी ये मैसेज देती है कि हर पर्सन को रियलाइज कर लेना चाहिए कि रियलाइज करके और क्या कर लेनी चाहिए, रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए कि वो किस फील्ड में कब तक अपना योगदान दे सकता है। तो हर व्यक्ति को अपनी कैपेसिटी रियलाइज करनी चाहिए, जब उसको लगे कि अब वो इस फील्ड में और ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं कर सकता, कोई योगदान नहीं कर सकता, तो बेटर होता है कि हम उस फील्ड को छोड़कर चले जाएं। तो ये कुछ उसकी फेमस कलेक्शन है शॉर्ट स्टोरी, लेकिन जो सबसे फेमस कलेक्शन है शॉर्ट स्टोरी वाला वो है मालगुडी डेज। इसका डेट ऑफ पब्लिकेशन भी आपने याद रखना है, ये जो कलेक्शन था इट वॉज पब्लिश्ड इन 1943, डेट ऑफ पब्लिकेशन आपको याद रखना। इट इज ए कलेक्शन ऑफ 32 शॉर्ट स्टोरीज, इसमें 32 शॉर्ट स्टोरीज हैं, और इस पे एक टेलीविजन सीरीज भी बनी जिसका नाम मालगुडी डेज के नाम से था, टेलीविजन एपिसोड आते थे और उसको कौन डायरेक्ट करता था, शंकर नाग, ये आपने याद रखना। इसकी कुछ फेमस शॉर्ट स्टोरीज डिस्कस करते हैं, एक है एन एस्ट्रोलॉजर्स डे, ये पंजाब के सिलेबस में भी लगी हुई है, एन एस्ट्रोलॉजर डे बहुत अच्छी कहानी है। तो इसमें एक व्यक्ति की कहानी है जो एक गांव में रहता है और उसका किसी से झगड़ा हो जाता है और उसको वो वेल में फेंक कर वहां से भाग जाता है, और वो सोचता है कि उसने उसका मर्डर कर दिया, वो सोचता है कि वो व्यक्ति मर गया, वो भाग जाता है गांव से और एस्ट्रोलॉजर बन जाता है, लोगों की साइकोलॉजी से खेलता है, उसको कुछ पता नहीं होता, वैसे ऐसे साइकोलॉजी के साथ खेलता है। एक दिन जिस व्यक्ति का उसने मर्डर किया था, जिसको वो सोचता है कि मैंने मर्डर किया, वही व्यक्ति उसको ढूंढता हुआ उसके पास आ जाता है और कहता है कि अगर तू अपने आप को एस्ट्रोलॉजर समझता है तो मेरे कुछ क्वेश्चनों के जवाब दे। तो ये क्या है जी, जिस उसी व्यक्ति को बुद्धू बनाता है और उसको कहता है कि जिस व्यक्ति को तू ढूंढ रहा है उसकी तो कब से डेथ हो गई, और उसे बहुत सारे पैसे भी अर्न करता है। तो इट्स अ वेरी फनी स्टोरी, एन एस्ट्रोलॉजर डे। नेक्स्ट कहानी इसकी जो फेमस है इस कलेक्शन में हुआ, ईश्वरन। ईश्वरन एक स्टूडेंट होता है जो 9 बार इंटरमीडिएट एग्जाम में फेल हो जाता है, तो 10वीं बार वो एग्जाम देता है और उसका रिजल्ट आने वाला होता है। जिस दिन रिजल्ट आना होता है उस दिन वो एक थिएटर में जाता है मूवी देखने के लिए, तो वहां पर उसके फ्रेंड भी आ जाते हैं, वो बड़े खुश होते हैं क्योंकि वो पास हो गए, तो वो बड़ा डिस्टर्ब होता है, वहां से निकलता है, कहता है कि मैं सुसाइड करूंगा। तो वो सुसाइड नोट लिखता है और अपनी जैकेट क्या जी नदी के पास रखता है, लेकिन सुसाइड करने से पहले कहता है चलो मैं एक रिजल्ट तो चेक करूं कि मेरा रिजल्ट क्या है। जब वो रिजल्ट देखता है तो वो पास हो जाता है विद सेकंड ग्रेड, तो वो इतना खुश होता है कि वो नदी में जंप कर जाता है, और जंप कर जाता है तो वो मर जाता है। तो ये कहानी है ईश्वरन। थर्ड है इसमें बड़ी फेमस स्टोरी है द ब्लाइंड डॉग। ब्लाइंड डॉग एक्चुअली जो कहानी है एक अंधे व्यक्ति की है, पहले उसकी एक ओल्ड वुमेन उसकी हेल्प करती थी एक ब्लाइंड मैन की, तो जब ओल्ड वुमेन की डेथ हो जाती है तो एक डॉग उसकी हेल्प करने के लिए उसके पास जाता है, तो वो डॉग को क्या करता है, चेन वगैरह डालता है और डॉग उसको वहीं ले जाता है जहां वो जाना चाहता है, और इस प्रकार वो भीख मांगता है और वो बहुत पैसे इकट्ठे कर लेता है और लोगों को पैसे उधार देने भी लग जाता है। लेकिन जो वो डॉग के साथ बहुत बैड ट्रीटमेंट करने लग जाता है ब्लाइंड मैन, क्योंकि वो ग्रीडी हो जाता है, उसके पास पैसे ज्यादा हो जाते हैं, तो वो सारा दिन उससे काम करवाता है। तो एक दिन जो बाजार वाले लोगों को ये चीज देखी नहीं जाती, इसलिए वो क्या कर देते हैं, डॉग को फ्री कर देते हैं, डॉग वहां से चला जाता है।
लेकिन कुछ दिनों के बाद डॉग अपने आप ही वहां उसके पास, ब्लाइंड मैन के पास वापस आ जाता है। तो ये स्टोरी है, ये तीन फेमस स्टोरीज हैं, एन एस्ट्रोलॉजर डे, ईश्वरन, द ब्लाइंड डॉग। तो ये ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट, ये मालगुडी डेज है। ये पब्लिश कब हुई, 1943 में। 32 शॉर्ट स्टोरीज हैं, इस पे एक टेलीविजन एपिसोड भी आता था विच वॉज डायरेक्टेड बाई शंकर नाग, और ये तीन फेमस स्टोरीज हैं। सो दैट्स ऑल अबाउट आर के नारायण।